हम एक स्टेप सीखने जा रहे हैं, ऐसा बोलते हैं, मतलब छिगी मिकाची। छिगी मिकाची, छिगी मिकाची उसका मतलब क्या है? उसका मतलब है छिगी, मतलब आपका मी नाम हाँ, क्या है, छिगी मी मी कची, कची, आपका नाम क्या है। आपका नाम क्या है? हाँ, छिगी मी मी कची कची। कची। ठीक तो ठीक आपको रिप्लाई करना है, मतलब मेरा नाम है है दीपक दीपक कुमार सरकार सरकार। तो आपको बोलना है निगी है, मिगी मी मी दीपक कुमार दीपक, सा, मिगी नी मी निगी मिगी मी मी दीपक दीपक कुमार कुमार सा सरकार सरकार। ओके सरकार। ओके, अच्छा लगा सर। हाँ, তোরা কোচবিহার থেকে আজ আমি সকালবেলায় একা একা বেরিয়ে পড়লাম অজানার উদ্দেশ্যে। কোচবিহার থেকে বাসে আলিপুরদুয়ার, আলিপুরদুয়ার থেকে শেয়ার অটোরিক্সাতে করে আমি পৌঁছে গেলাম রাজা ভাতখাওয়াতে। যাবেন যাবেন সাতলাবাড়ি যাবেন? হ্যাঁ যাবো যাবো, অবশ্যই যাবো। আচ্ছা, কোন কোন গাড়িটা আপনার? বন্ধুরা, এটি হলো রাজা ভাতখাওয়া চেকপোস্ট। বন্ধুরা, এখানে একটি চেকপোস্ট আছে, কারণ বক্সা ফোর্টের যেতে গেলে এই চেকপোস্টে পারমিশন নিয়ে তবে ভেতরে ঢোকার অনুমতি মেলে। রাজা ভাতখাওয়া থেকে শেয়ার অটোতে চেপে আমি চললাম সান্তালাবাড়ির উদ্দেশ্যে। বন্ধুরা, আমার অটোরিক্সাটি চলেছে এখন বক্সা ফরেস্টের মধ্যে দিয়ে এবং আমার গন্তব্য সান্তালাবাড়ি। আমি সান্তালাবাড়ি পৌঁছে গেছি। এই হচ্ছে চেকপোস্ট। এই চেকপোস্টে এন্ট্রি করে তবে আপনি বক্সা ফোর্ট এবং লেপচাখার উদ্দেশ্যে যেতে পারবেন। চলুন বন্ধুরা, একটু চা খেয়ে নিই। না না, মোমো খাবো না। এখানকার মোমো শুনেছি খুব বিখ্যাত, একদম একদম টেস্টি মোমো, কিন্তু আজকে এখন খাবো না, খেয়ে এসেছি, পরে ফেরার পথে খাবো। আপনি চা দেবেন? দিদি, আপনার এই দোকানের নাম কি? রুদ্রা হোটেল। রুদ্রা হোটেল, এখানকার মোমো খুব নাম করা শুনেছি, সান্তলাবাড়ির মোমো খুব নাম করা। দেখুন বন্ধুরা, মোমো তৈরি করছি। থ্যাংক ইউ, থ্যাংক ইউ। এ ভেজ মোমো? চিকেন মোমো। চিকেন মোমো, হ্যাঁ। বন্ধুরা, আমি এই একটা গাইড হায়ার করলাম, উনি আমার সঙ্গে যাবেন এখন, কারণ এখানে গাইড ছাড়া উপরে যাওয়া যায় না। তো কে যাবেন আপনারা, কে যাবেন দুজনের মধ্যে? আপনার নাম কি? আমার নাম হচ্ছে দীপু ছেত্রী। দীপু ছেত্রী, বাড়ি কোথায়? আমার বাড়ি এখানে আছে, সন্ধ্যালা বাড়ি। সন্ধ্যা বাড়িতে আছে, হ্যাঁ। ঠিক আছে, আগে এন্ট্রি করেন, পরে এটা করবে, হ্যাঁ। বন্ধুরা, আধার কার্ড দেখিয়ে আমি এখানে আমার নাম ঠিকানা এবং ফোন নম্বর। আপ চলিয়ে মেরে সাথ লেপচাকা মে আপকো একদম মস্ত জায়গা দেখ কর মে আপকো টেন অ্যারেঞ্জ কর দুঙ্গা। টেন মিলেগা? টেন আপকো শুনে মিলেগা স্যার, মানি ইজ এভরিথিং। তো আজ আজ রাত আপনি আপনি খেলেন অবশ্যই স্যার, চলিয়ে স্যার কে হবে উপর যাকে দেখেঙ্গে। আপ ভি চলিয়ে আপনি খেলেন স্যার। ওকে বন্ধুরা, চলুন এবার। রাস্তা হয় এই রাস্তা যায়গা আপনার চুনাভাট্টি,
ओके चुनाभट्टी जाएगा। यहाँ से बहुत स्टीफ है, यहाँ से हमको तीन ये जो माउंटेन दिख रहा है ना, ये जो माउंटेन तो एक ही है, इसके बाद भी दो और माउंटेन है, मतलब माउंटेन तो नहीं हिल है थोड़ा, इसको दो इसमें जो स्टेप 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 करके सीढ़ी बनाया है, वो बनाया था ब्रिटिश ने बनाया था ऊपर ऊपर जाने के लिए। ऊपर चुनाभट्टी वहाँ पर आपको चार टू गाँव है, एक चुनाभट्टी बोल के चुनाभट्टी गाँव है, वहाँ पर भुटनीस पीपल बेसिकली वहाँ पर भुटिया रहता है, भुटिया भुटनीस चुनाभट्टी आत्मा नाम ना पोखर। और जो यूए है ये जाएगा हम लोग सीधा बक्सफोर्ड, बक्सफोर्ड सांदला बाड़ी से बक्सफोर्ड का डिस्टेंस कितना है? 4,500 किलोमीटर। 4,500 किलोमीटर गाड़ी तो कितना? 2.5 किलोमीटर गाड़ी जा रहा है, 2.5 किलोमीटर जाएगा। उसके बाद आपको बाकी जो 2 किलोमीटर रहेगा ना वो हमको खुद ब खुद अपने पेड़ से ट्रेकिंग करना पड़ेगा। আমরা 0 পয়েন্ট থেকে এখন বক্সা ফোর্টের উদ্দেশ্যে এই পাহাড়ি পথ ধরে প্রায় 2.5 কিলোমিটার হেঁটে উপরে উঠব এবং বক্সা ফোর্ট থেকে আরও 1 কিলোমিটার লেপচাখা আমাদের পায়ে হেঁটে যেতে হবে। সান্দলা বাড়ি থেকে রিজার্ভ মারুতিতে আমি এলাম 0 পয়েন্ট, এই হচ্ছে সেই 0 পয়েন্ট। মারুতির ভাড়া আপ ডাউন 500 টাকা, মানে আজকে আমাকে এখানে ছেড়ে গেল, আজকে রাত্রিটা আমি লেপচা খাতে থাকবো, কাল সকালে আমি এখানে এসে পৌঁছবো 10:30-10:30 এই গাড়ি আবার আমাকে সান্তলা বাড়ি থেকে পিক আপ করতে, এখান থেকে পিক আপ করবে, করে আমাকে আবার সান্তলা বাড়ি পৌঁছে দেবে। তোমরা সঙ্গে চলুন, সঙ্গে থাকুন, পুরাণে থাকুন। এবং আজকের আমাদের এই ট্রেকিংটা খুব মজাদার হতে চলেছে, তাই বলবো ভিডিওর শেষ অবধি থাকুন এবং উপভোগ করুন পাহাড়ের নিস্তব্ধতা। দেখুন বন্ধুরা রাস্তাটা কেমন, পাথুরের রাস্তা, এবড়ো খেবড়ো, এবং 2.5 কিলোমিটার পথ আমাদের এই রাস্তা ধরে যেতে হবে হেঁটে হেঁটে। এখানে একটা ভিউ পয়েন্ট আছে, আমরা চলুন দেখে নিই সেটি। ওইটা আমাদেরকে চুনাভাটি গুলা আছে, এটা পাহাড়গুলা পার করে যাইতে হবে, এটাও পার করতে হয়, ওইটাও পার করতে হয়, আর ওইটা পার করলে পরে আমরা পৌঁছাবো চুনাভাটি। ওই পাহাড় পার করে, এইটা পাহাড়টা পার করে ওই পাহাড়ে অনেকটা দূর তো, ওই ভেলির নিচের মধ্যে ওখানে ভুটিয়া বস্তি আছে, ভুটিয়া বস্তি না চুনাভাটি, চুনাভাটি চুনাভাটি একটা গ্রাম, ছোট গ্রাম আছে, ছোট গ্রাম, এখানে ভুটিয়ারা থাকে যারা ডুপ্পা বলে আমরা, যে ওরা ভুটনিউস, ওরা ভুটনিউস, কিন্তু ওরা ওই জায়গাটা হয়েছে ভুটান না, অ্যাকচুয়ালি ভুটান না, ওটা ইন্ডিয়ার মধ্যেই পড়ে, কিন্তু ওরা সবার মতলব ভুটনিউস ভুটনিউস, হ্যাঁ অনেক কষ্ট করে ওখানে থাকে। এখান থেকে পা পিছলে পড়লে আর আসতে থাকবে না। হ্যাঁ বন্ধুরা, দূরে যে নদীটা দেখতে পাচ্ছেন সেটা হচ্ছে বক্সা রিভার, পালা রিভার, ওই দূরে যেটা দেখা যাচ্ছে। আচ্ছা, ওইদিকে আছে জয়ন্তী নদী, আচ্ছা জয়ন্তী রিভার ব্যাগ আছে, জয়ন্তী এই যে গ্রাম পড়ে আমাদের গ্রাম,
अंतरला बाड़ी 28 बस्ती 29 बस्ती जो पहले था वो ग्राउंड आगे मतलब वो एक बड़ा सा पुकुर था। अच्छा, बड़ा सा पुकुर था। हाँ, जब राजा भूटान राजा जो ग्राउंड मैं मतलब जलर सोर्स सब सोर्स सुखे जाए सोर्स आज सुखबे ना सारा बस चलो जो लोकरा थे मतलब बुद्धिस नेपाली बुद्धिस क्रिश्चियनो अनेक धर्म लोक एखे एकदम मिलेमिशे थे क्याकर्म की बोल सर एखे मतलब 70% एखे जरा लोक आरा लोक मतलब दे आर टोटली डिपेंडेंट अपन टूरिस्ट टूरिस्ट डिपेंडेंट आर बाकी जे 10% आरा मतलब तर मतलब ये आ गवर्नमेंट जब्स आज चाकरी करे और ऐले मेरे डिफेंस मध्य चाकरी करे एदि ओदि मतलब डिपेंडेंट अन गवर्नमेंट जो तो बाकी आछे लोक ओरा मतलब खेती करे एदिक ओदिक मतलब आदि लाग आदि की धरण चाष होय करे मतलब कौन सा फसल उगलता है मतलब फसल वही तो मैं बोल रहा हूं सर आदि है ना आदि अदरक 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 का करता है और वो जो कचू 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 लगाता है सब सीजन में इलायची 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 एकदम कम करे है अपने के आगे गए इलायची देखो इलायची कम कर बस ठंडा थके अत इलायची एखे है ना तरह जरा एखे आरा गाय गोरु अपना गोरु बोलें हमारा गाय बोली और गोरु पाले दूध दिए दूध बिक्री कर एरम कर टोटली दे आर सैटिस्फाइड बक्सापोर्ट के लिए निकले अभी तो मत आधा रास्ता तो नहीं पहुंचे फिर भी अभी 5 मिनट के बाद एक गांव आएगा सर। अच्छा, उस गांव का नाम है सदर बाजार। सदर बाजार पहले पहले जब यहाँ पर कोई भी मतलब बाजार बाजार कुछ भी नहीं होता था तो उस समय यहाँ उस समय तो पॉपुलेशन भी ज़्यादा नहीं था थोड़ा कम था तो उस समय यहाँ पर छोटा सा बाजार जैसा लगता था। उस समय तो क्या बोल रहे ना सर यहाँ पर बहुत सुनताला होता था। हम लोग सुनताला बोलते हैं और आप लोग संतरा बोलते हैं ना। संतरा आगे जो हम लोगों का गाँव का नाम है सुनताला बाड़ी। संतला बाड़ी। हाँ, संतला बाड़ी। हम लोगों को टाइटल दिया है संतला बाड़ी का। क्यों हम बताएंगे आपको। मतलब आगे यहाँ पर जो यहाँ पर 19 ब्लेज है यहाँ पर मतलब बहुत संतरा होता था। संतरा का मतलब क्या है? ऑरेंज। अच्छा अच्छा हम लोग ऑरेंज का गाछ है। अभी तो मैं दिखाऊंगा। अभी तो बहुत कम है सर। अच्छा अच्छा अभी तो बहुत कम है। आगे यहाँ पर संतला बाड़ी जो हम लोगों का गाँव नाम टाइटल दिया है वहाँ पर मंडी बाजार होता था संतला बाड़ी का। संतला का वहाँ से संतला का वेराइटीज बिक्री होता था वहाँ से। पर अभी लैंडस्लाइड के कारण
लैंडस्लाइड के कारण हम लोगों को यहाँ पर संतरा का फसल जो है वो सब लुप्त हो गया, लुप्त हो गया एकदम। अभी तो यहाँ पर संतरा मिलता ही नहीं है, यहाँ खुद यहाँ गांव के लोग भी संतरा खाने के लिए तरसते हैं अभी। आगे आगे संतरा का मालिक था, अभी वो संतरा का मालिक लोग संतरा खाने के लिए। अभी हम लोग ऑलमोस्ट सदर बाजार में आ पहुँचे हैं। हमारे सर दीपक जी, आई विल कॉल यू दीपू, हमारे दीपू जी। अभी तो दीपू है, मैं भी दीपू, दोनों दीपू। दोस्त बन गए। अच्छा वाला बात है। ये सब होम स्टे है, ये भी होम स्टे है, यहाँ पर लोग आके रहते हैं यहाँ पर। हमारे सर जी चलिए, ये हमारा भैया गाइड भैया मिस्टर शिव छेत्री। चलिए ये सदर बाजार के अंदर, जब यहाँ पर सीजन होते हैं मतलब सितंबर अक्टूबर नवंबर दिसंबर, तो यहाँ पर बहुत फ्लावर्स होते हैं सर। फ्लावर्स लगाया जाता है विंटर में, तो ये जो कोई कोई एकदम बदमाश लोग होते हैं तो वो कर देता है फ्लावर्स, इसीलिए ये ज़रूरी है। 500 रुपया फाइन, ये ज़रूरी है एकदम। तो बहुत जगह से यहाँ पर टूरिस्ट लोग घूमने के लिए आ रहे हैं। इस गांव का नाम क्या बोला? सदर बाजार सर। सदर बाजार, सदर बाजार। पॉपुलेशन कितना होगा सर यहाँ पर? यहाँ कितना घर है आपका? 50 घर होगा। 50 घर, 50 घर में 200 घर दीजिए, 200 पॉपुलेशन, 200 पॉपुलेशन यहाँ पर। और हम लोग अभी आगे जाएंगे, एक थोड़ा सा बैठने का जगह है वहाँ पर। ये फ्लावर जो है, ये फ्लावर इसको हम लोग बोलते हैं लालू पाते। ये एक्चुअली फ्लावर नहीं है, ये फ्लावर एक्चुअली लीव्स है। हाँ, इसका जो फ्लावर्स है, ये फ्लावर्स, ये एक्चुअली फ्लावर ये है। अच्छा, दिस इज नॉट अ फ्लावर, दिस इज लीव। अच्छा, फ्लावर ये जो है मतलब ये अपने आप को खुद को चेंज करता है, कलर चेंज करता है, मतलब रखने के लिए अपने आप को चेंज कर रहा है ये परिवर्तन के हिसाब से। ये पता है, हाँ, ये सब इसका पासा गिर गया, देखिए पत्ते नहीं है, वही पत्ता है। हाँ, ये पता है, एक्चुअली ये लाल बन गया रहा है, फूल बन गया, पर दिस नॉट अ फ्लावर, ये फ्लावर ये इसका पीला पीला देख रहे हैं आप? हाँ हाँ, ये फ्लावर है। চলুন বন্ধুরা, অনেকটা হাঁটলাম, এবার একটু চা খেয়ে নিই। এখানে সুন্দর একটা রেস্টুরেন্ট আছে, আমি এখানে একটু চা খাব। দিদি চা মিলেগা? চা মিলেগা? दीजिए चाय दीजिए। सदर बाजार में आ चुके हैं, अभी हम लोग सदर बाजार में हैं। हम सदर बाजार के अभी तो ये रेस्टोरेंट है, मैंने तो दो चाय का ऑर्डर भी दिया, अभी आ जाएगा। चाय पी के थोड़ा रेस्ट करेंगे। हाँ, तो मैंने बताया था चुना भट्टी का पहाड़। हाँ, चुना भट्टी वहाँ पर एक मतलब
व्यू पॉइंट है उसका नाम है गातो का। अच्छा, बहुत बढ़िया है वहाँ से। जय गाँव जो वो है ब्लॉक है उस वहाँ का सबका व्यू निकाल आएगा। और वहाँ पर एक गुम्बा है छोटा सा करके, हाँ, दूर दूर में छोटा, हाँ, हाँ, दिखाई नहीं दे रहा है, हाँ, वो एक गुम्बा है, हाँ, मतलब वहाँ का जितने भी बुद्धिस्ट लोग है वहाँ पर जाके। गाँव का नाम क्या है? चुनाभट्टी। वो चुनाभट्टी का, वो चुनाभट्टी है, वो चुनाभट्टी थोड़े ऊपर में एक बड़ा सा गुम्बा है, गुम्बा में जाके वहाँ पर। मार्च फिफ्थ रियली आज ना इतना बढ़िया दिन था मेरा, शायद गॉड का प्लान दो दीपू का मीट कर दिया। ये भी दीपू है, दो दीपू का मिलन कर दिया, मेल हो गया। रियली आज आपने आपसे मिलकर ना बहुत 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 एकदम बहुत खुश लगा। रियली मुझे भी अच्छा लगा। क्यों अच्छा लगा मैं ये बारे में मैं सोच रहा था अभी, मतलब जो लोग ना सर हॉबीज में जीते हैं ना, हॉबीज में जो लोग जीते ना वो लोग ना अंदर से खुश तो रहता है वो खुद, और दूसरों को भी खुशी रहता है, रखना चाहता है। यही तो खुशी रखना है तो मेरा टारगेट। मेरे भी बहुत हॉबीज है, मैं भी कैमरा लेकर बोट डूलता हूँ, मेरा भी कैमरा है और मैं भी इधर उधर बोट डूलता हूँ। और मैं भी थोड़ा थोड़ा गाना मतलब वॉइस तो अच्छा नहीं है पर मैं जैसे गाना गाने का शौकीन रहता हूँ। तो एक गाना आप गा दीजिए, एक गाना गा, एक मतलब हम लोगों के यहाँ पर आइकॉनिक सॉन्ग है वो गाना का नाम है गोरा से फूल्यो। गोरा से फूल्यो, गोरा से फूल्यो, बनैमा बनैमा मेरो मन झुल्यो, तिम्रो मनैमा तिम्रो मनैमा माया बिरानो भो, बिरानो भएरै गो माया बिरानो भो, बिरानो भएरै गो। ये जो गाना है ऐसा बहुत सारा गाना है, मैं आपका आप डांस नहीं, डांस भी करते हैं, डांस हम दोनों करते हैं, एक डांस हो जाए दोनों दीपू का, एक डांस हो जाए ग्राउंड के दो, एक डांस दोनों दीपू बन मिल के हम करेंगे अभी यहाँ। बाजार से लग रहे चलने के लिए बक्सा फोर्ट टू लेपचका। अभी हम लोग लेपचका जाएंगे, अभी हम लोग निकले सदर बाजार से। ये सदर बाजार का व्यू, आगे यहाँ से वहाँ तक था रास्ता, सब लैंड स्लाइड की वजह से सब रास्ता चला गया। बक्सा रिवर बहुत अच्छा।
वो दिखे ना, वहाँ वहाँ जंगल जंगल में जाके लोग छोटे छोटे उसका घर बना के रहते हैं। वो दूर दिख रहा है घर, कैसे रहते हैं वहाँ, रास्ता है? हाँ, वो नीचे से नदी का रास्ता जाना पड़ेगा। वहाँ से वहाँ पर रहने के एक फायदे है, मतलब जो गोरू पालते हैं ना उसके लिए घास जल्दी मिल जाएगा, और आपको जो कचु लगाना है वो एकदम सेफली हो जाएगा, उधर पर कोई नहीं होगा। अच्छा, बहुत फायदा है वहाँ पर रहने का। ओके, अभी हम सदर बाजार के सदर बाजार गांव विलेज है, छोटा सा छोटा ग्राम, उसके अंदर में जा रहे हैं अभी। यहाँ पर दो तीन एक जीरो पॉइंट कतटा एलम मोटामुटी हाँ डेढ़ किलोमीटर जीरो पॉइंट से अभी हम लोग डेढ़ किलोमीटर अभी हम लोग यहाँ पर पहुँच गए। अभी हम लोग सदर बाजार के एकदम के ग्राम के अंदर से होकर अभी हम जा रहे हैं यहाँ पर। फ्लावर ये एकदम फ्लावर की स्पीसीज, ये चर्च है, चर्च के आगे बड़ा चर्च है, ये चर्च है, चर्च के आगे ये बड़ा अच्छा वाला फ्लावर यहाँ पर है। यहाँ पर होम स्टेज भी है बहुत सारा। হাত বাড়ালেই বন্ধু তোমার হবে, দেবে তোমায় লাল বা হলুদ রং, গল্প আছে কল্পনা বাস্তবে, চাইলে দেবে রাম ধনু বরুণ।